रंगों का त्योहार है होली, थोड़ी खुशी से मना लेना। हम थोड़ा सा दूर हैं आपसे, जरा थोड़ा सा गुलाल हमारी तरफ से भी लगा लेना। और इन्हीं खूबसूरत शुभकामनाओं के साथ करते हैं कवि सम्मेलन की शुरुआत। होली का महापर्व देश भर में बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। वहीं इस मौके पर हमारे साथ कई कवि जुड़े हैं जिनकी कविताएं हंसी ठिठोली के साथ ही दिल को छू लेने वाली है। आइए उन कवियों के साथ उन्हीं के अंदाज में उनके विचारों को जानते हैं। सबसे पहले सभी कवियों का हमारे वीआईपी न्यूज में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले सुनते हैं देवास से कवि नीरज निखिल को कि उन्होंने देशवासियों को अपनी कविता के माध्यम से क्या संदेश दिया है। सबसे पहले नीरज जी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी का लोकप्रिय चैनल वीआईपी न्यूज के माध्यम से आप सभी को होली पर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। मित्रों, हम 21वीं सदी में इतने आगे निकल चुके हैं कि हर चीज डिजिटल हो गई है साहब, मगर कहीं ऐसा दिन देखने को ना मिले कि होली पर्व में साहब हमें किसी को गुलाल लगानी है, रंग लगाना है तो कुरियर के माध्यम से साहब उसका रंग पहुंचाया जाए। इन त्योहारों को हमें बड़े उत्साह के साथ मनाना है साहब। 365 दिन में से 364 दिन हमें जल बचाना है और एक दिन बड़े धूमधाम से हमें होली पर्व को मनाना है। मित्रों, मैं एक छंद निवेदित करता हूँ, आप सभी का विशेष ध्यान चाहता हूँ कि अबीर गुलाल संग गोरे गोरे गाल पर दौड़ दौड़ रंग अंग अंग पे लगा रहे। अबीर गुलाल संग गोरे गोरे गाल पर दौड़ दौड़ रंग अंग अंग पे लगा रहे। और भेदभाव भूल कर झगड़ों को दूर कर भंग की तरंग संग फाग गीत गा रहे। कि मन की बुराई को सदा के लिए त्याग कर, मन की बुराई को सदा के लिए त्याग कर सब मिलजुल कर होली का जला रहे। और दुष्ट होली का चिता में जल कर भस्म हुई। भक्त प्रहलाद झूम नारायण गा रहे, भक्त प्रहलाद झूम नारायण गा रहे। पुनः बहुत बहुत शुभकामनाएं इस होली पर्व की। बहुत बहुत धन्यवाद। कल पड़ोसी का राजू बाहर खड़ा मूली खा रहा था, उसे देख मेरे मुंह में पानी आ रहा था। कई बार कहा ज्यादा ना बोलो, संभाल कर मुंह खोलो। अंग्रेजी बोलती हो, जब भी बाहर जाता हूँ कड़ी अदा से कहती हो टाटा, और मुझे लगता है जैसे मार दिया हो चाटा। चलिए बढ़ते हैं अगली कवि की ओर और सुनते हैं हास्य कवि पंकज पंडा को कि क्या कुछ संदेश उन्होंने देशवासियों को दिए हैं। पंकज जी, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। प्रणाम मित्रों, रंगों के पर्व होली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आज वीआईपी न्यूज चैनल के माध्यम से 4 पंक्तियां देता हूं आपको होली पर्व की। कि रंग न हो बदरंग ध्यान ये रखना होली में, कि रंग न हो बदरंग ध्यान ये रखना होली में। और शांतपूर्ण माहौल का ध्यान भी रखना होली में, कि शांतपूर्ण माहौल का ध्यान भी रखना होली में। और कुछ बेबड़े लोगों से दूर ही रहना दोस्तों, कि कुछ बेबड़े लोगों से दूर ही रहना दोस्तों। मदिरा के साथ मांगेंगे ये चखना होली में, मदिरा के साथ मांगेंगे ये चखना होली में। देखिए, कवियों का अपना एक अलग अंदाज होता है। वहीं आज मॉडर्न जमाने की बात करें तो कई फिल्मी गाने हैं जिन पर लोग जमकर थिरकते हैं। लेकिन अब चलते हैं हमारे अगले कवि की ओर और बात करते हैं मुकेश मासूम जी से। मुकेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। रंग महोत्सव होली के वीआईपी न्यूज के सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, अनंत बधाई। मैं कवि मुकेश मासूम आज उपस्थित हूँ होली के इस विशेष अंक में वीआईपी न्यूज के माध्यम से आप समस्त देशवासियों से। आइए होली की इस मस्ती में, इस आनंद को, इस उत्सव को, इस महोत्सव में तब्दील कर देते हैं। 4 पंक्तियां यहाँ से रखता हूँ कि फाग में मल्हार राग भड़का रही है आग, होली में विचित्र ये प्रसंग देख लीजिए। कि फाग में मल्हार राग भड़का रही है आग, होली में विचित्र ये प्रसंग देख लीजिए। और इठलाती बल खाती सखियों के संग ऐसे, इठलाती बल खाती सखियों के संग ऐसे, उड़ती गगन में पतंग देख लीजिए। तो मोगरा चमेली जूही पारिजात कचनार, अरे सबके हुए हैं चित भंग देख लीजिए। और गोरे गोरे गाल पर मल के गुलाल आज, होली में ठिठोली के भी रंग देख लीजिए। कि होली में ठिठोली के भी रंग देख लीजिए।
मित्रों, होली और चुनाव, दो उत्सव महोत्सव एक साथ सम्मिलित हैं इस होली में। तो आइए मैं चुनावों से भी कुछ गुदगुदाती हुई पंक्तियां आप लोगों के बीच रखता हूं। सुनिएगा कि हद से भी ज्यादा प्यार जताने लगे हैं वो, हद से भी ज्यादा प्यार जताने लगे हैं वो, रूठे बिना ही हमको मनाने लगे हैं वो, रूठे बिना ही हमको मनाने लगे हैं वो, और शायद कि आ गए हैं फिर चुनाव देश में, शायद कि आ गए हैं फिर चुनाव देश में, जनता को फिर से उल्लू बनाने लगे हैं वो, जनता को फिर से उल्लू बनाने लगे हैं वो, और किस्मत मेरी सोई है या कि जाग रही है, किस्मत मेरी सोई है ना कि जाग रही है, और ये जिंदगी चलती नहीं अब भाग रही है, शादी के बाद यार में यूक्रेन हो गया, रशिया की तरह वो ही गोल दाग रही है, रशिया की तरह वो ही गोल दाग रही है। और ताजा चार पंक्तियों का आनंद लीजिए। एक टीवी शो जो आता है तारक मेहता का उल्टा चश्मा, वहां से चार पंक्तियां उठाइए। एक नई खबर जो इन दिनों टीवी पे अखबार में चल रही है, सोशल मीडिया पर चल रही है, आप तक पहुंच जाए तो फिर आनंद लीजिएगा। कि घर उसके दिल में अपना बनाने में रह गया, जेठालाल कह रहे हैं, घर उसके दिल में अपना बनाने में रह गया, मैं अपनी शराफत को जताने में रह गया, मैं अपनी शराफत को जताने में रह गया, वो सेट हो गई मेरे डब्बू के साथ में, वो सेट हो गई मेरे टप्पू के साथ में, मैं फाफड़ा जलेबी खिलाने में रह गया, मैं फाफड़ा जलेबी खिलाने में रह गया। और अद्भुत आनंद उत्सव महोत्सव मूल रूप से पैरोडी के लिए जाना जाता हूँ। एक हाथ दो पैरोडियां और आप लोगों के बीच रखता हूँ, सुनिएगा। कि चुनावों के बाद नेता जाने चले जाते हैं कहाँ, चुनावों के बाद नेता जाने चले जाते हैं कहाँ, कोई ढूंढे कैसे इनको नहीं घर वाली को पता, कोई ढूंढे कैसे इनको नहीं घर वाली को पता। और क्या होता है साहब जब चुनाव आते हैं कि जब तक ना होते इलेक्शन तब तक ही देते दर्शन, कि फिर लगता भी नहीं मोबाइल इनकी बदल जाती स्टाइल, करके वादे ढेर सारे जाने चले जाते हैं कहाँ, चुनावों के बाद नेता जाने चले जाते हैं कहाँ। और ये इलेक्शन का दौर आ गया है साहब, चुनाव होने हैं अगले 2-3 महीने में। कुछ नेताओं के मन में जो कसक रह गई है, चार पंक्तियां और उस पीड़ा की पढ़ना चाहता हूं। कुछ घपले कर चुके हैं, कुछ करना भी है बाकी, कुछ घपले कर चुके हैं, कुछ करना भी है बाकी, 2-4 दिन की अपनी अब सत्ता बची है बाकी, अरे मिलकर
लूटने का अवसर आया सुनहरी है। हाँ, मिलकर लूटने का अवसर आया सुनहरी है। तिजोरी आधी अधूरी है, घोटाले करना जरूरी है। तिजोरी आधी अधूरी है, घोटाले करना जरूरी है। और राजनीति है क्या साहब? कुछ पंक्तियां और निवेदित करता हूं, सुनिएगा। कि बस नाम की सेवा है, कुर्सी की लड़ाई है। राजनीति और कुछ भी नहीं, काले धन की कमाई है। बस नाम की सेवा है। बंद सुनिएगा। कि कुछ भी नहीं खोना है, बस पाना ही पाना है। सत्ता का मतलब तो बस माल कमाना है। जनता को छाछ देकर खा जाते मलाई है। राजनीति और कुछ भी नहीं, काले धन की कमाई है। बस नाम की सेवा है। और फाग में इस होली पर यदि होली का कोई गीत ना हो तो शायद मामला अधूरा सा लगता है। आइए होली का एक गीत का एक बंद आप लोगों के बीच रखता हूं। उससे पहले चार पंक्तियां और के कि गोरा गोरा अंग चित करता है भंग प्रिय, इठला के ऐसे ना चला करो ईमान से। होली का माहौल है और दृश्य देखिए। गोरा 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 अंग चित करता है भंग प्रिय, इठला के ऐसे न चला करो ईमान से। और बाली है उम्र लग जाए ना नजर, गोरी रूप की तिजोरी को रखो इत्मीनान से। तो दिल पर नजरों के तीर न चलाया करो, अरे कारे कारे कजरारे नैनों की कमान से। और प्रेमी पागलों में जंग छिड़ जाएगी तो जाने कितने दीवाने उठ जाएंगे जहान से। के प्रेमी पागलों में जंग छिड़ जाएगी तो जाने कितने दीवाने उठ जाएंगे जहान से। तो ये सुना हमने हास्य कवि मुकेश मासूम जी को, जिन्होंने अपनी कविता में लोकसभा चुनाव का जिक्र भी किया, साथ ही सभी का फेवरेट शो यानी कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसका भी जिक्र उन्होंने अपनी कविता में किया है और नेताओं के बारे में भी काफ़ी कुछ सुनाया है। और वही हमारे साथ वरिष्ठ कवि संदीप शर्मा जी भी जुड़ चुके हैं। संदीप जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार मित्रों, मैं हास्य कवि संदीप शर्मा आप सभी को वीआईपी न्यूज के माध्यम से होली के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं, मंगल कामनाएं करता हूं। वीआईपी न्यूज आपको हमेशा समाचारों से, सूचनाओं से अपडेट रखता है और होली का पर्व है तो होली और चुनाव दो चीजें एक साथ आ गई हैं। तो मैं चुनाव पर एक कविता सुनाता हूं कि पंडे स्वयं ही पुजाने लगे हैं, मगरमच्छ आंसू बहाने लगे हैं। समाचार पत्रों में चाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है। नजरियार वो हमको आने लगे हैं, नजरें भी हमसे मिलाने लगे हैं कि गर्दन में गर्दन में गर्दन में उनकी झुकाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है। न भौंके न काटे, न डपटे न डांटे, कि संतों सा उनमें स्वभाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है। तो मंदिर की फोटो को दिखाए, को अपनी जनेऊ दिखाए, गंगा में उल्टा बहाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है। तो बूथों पे कब्जे किए जा रहे हैं, मदिरा के पैसे दिए जा रहे हैं, प्रजातंत्र का सर चटकने लगा है, पैरों में फिर से ये घाव आ गया है,
पंडे स्वयं ही बुझाने लगे हैं, मगरमच्छ आंसू बहाने लगे हैं। समाचार पत्रों में चाव आ गया है, लगता है फिर से चुनाव आ गया है। वीआईपी न्यूज के सभी शिष्ट और विशिष्ट दर्शकों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, होली की फिर से मंगल कामनाएं। संदीप शर्मा का प्रणाम स्वीकार। तो यह हमने सुना वरिष्ठ कवि संदीप शर्मा के विचार, जिन्होंने अपने शायराना अंदाज और अपनी कविता के माध्यम से लोकसभा चुनाव का जिक्र किया है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले कवि की ओर और सुनते हैं कवि सत्यनारायण स्वदेशी को कि क्या कहते हैं उनके विचार और उन्होंने देशवासियों के लिए क्या कुछ संदेश दिया है। सत्यनारायण जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। मैं कवि सत्यनारायण स्वदेशी चित्तौड़गढ़ वीआईपी न्यूज चैनल के माध्यम से समस्त देशवासियों को होली के पावन पर्व पर हार्दिक शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। रंगों के इस त्योहार पर वीआईपी न्यूज चैनल के माध्यम से मैं कुछ पंक्तियां आप सभी तक पहुंचाने का प्रयत्न करता हूं। रंगों की फुहार संग खेलते हैं होली, यहाँ त्योहारों से भारत की ऊंची पहचान है। रंगों की फुहार संग खेलते हैं होली, यहाँ त्योहारों से भारत की ऊंची पहचान है। गोपियों को छेड़कर मटकियां फोड़कर राधा संग खेले होली, कान्हा उनका नाम है। मिट जाते भेदभाव बढ़ जाता सद्भाव, हंसी ठिठोली से भरा प्यारा ये जहान है। देश प्रेम है तू यहाँ मर मीठे लाखों फौजी, खून से जो खेली होली बड़ी उनकी शान है। देश प्रेम है तू यहाँ मर मीठे लाखों फौजी, खून से जो खेली होली बड़ी उनकी शान है। एक बार पुनः वीआईपी न्यूज चैनल के माध्यम से आप सभी को होली के पावन पर्व पर हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। जय हिंद, धन्यवाद। तो इस कवि सम्मेलन में सत्यनारायण जी ने अपने विचार व्यक्त किए हैं और होली की सभी को शुभकामनाएं दी है। तो बढ़ते हैं अगली कवि की ओर, लेकिन उससे पहले एक चुटकुला हो जाए या फिर यूं कहे कि एक शायरी। कन्या को सुकन्या कहो, मुझे कोई ऐतराज नहीं, पर खबरदार जो वर को सुअर कहा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले कवि की ओर और बात करते हैं हास्य कवि देवी जैन से। देवी जैन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। मैं कवि देवी जैन बरेली वीआईपी न्यूज के माध्यम से होली की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। होली के इस अवसर पर कुछ गुदगुदाने की बात मैं आपसे करता हूं। जीवन में हर व्यक्ति की शादी होती है, वो शादी करना अनिवार्य होता है, लेकिन शादी के बाद जिन समस्याओं से सामना करना पड़ता है, क्या होता है देखें आप। मेरे एक मित्र को मैंने अपने हाथों से पैंट शर्ट धोते देखा। मैंने उसको सुझाव दिया कि यार तू शादी कर ले। उसने शादी की, तो शादी के बाद क्या समस्याएं आती हैं वो देखें आप। कि अपने ही हाथों से वो पैंट शर्ट धो रहा था। मैंने कहा बिना बीबी चलेगी न गाड़ी है, ब्याह रचा ले अपना ही घर बसा ले, तू जिंदगी बनाती कई जिंदगी उजाड़ी है। वो शादी के ही बाद जब पैंट शर्ट धोते देखा, मैंने कहा मेरे यार कैसा तू अनाड़ी है। दोस्त बोला मेरे भाई गौर से तो देख जरा, पैंट शर्ट नहीं पेटीकोट और साड़ी है, पैंट शर्ट नहीं पेटीकोट और साड़ी है। और भी समस्याएं होती हैं। एक मित्र की शादी हुई, उसने कहा यार तू भी शादी कर ले, शादी के बाद जिंदगी के सारे गम दूर हो जाते। लेकिन मुझे भरोसा नहीं हुआ। मैं एक दिन उसके घर गया, चुपके से मैंने उसको कमरे में झांक के देखा, तो क्या देखा देखिए। शादी के बाद दूर दूर भाग जाते गम। दोस्त बोला शादी के बाद दूर दूर भाग जाते गम, आती है दुल्हन कमरे में पायल की छमा छम। एक रोज मैंने जाके चुपके से जब सुना, एक रोज मैंने जाके चुपके से जब सुना, अंदर से आ रही थी आवाज धमाधम, अंदर से आ रही थी आवाज धमाधम। और भी कई समस्याएं आती हैं। जब पति देर से घर लौटता है तो घर में क्या स्थिति होती है देखिए आप। एक महिला सुबह सुबह आवेश में आकर पड़ोसन से बोली जाकर, बहन सुनती हो मेरे पति रात भर में अभी अभी लौटे हैं, दिन बहुत छोटे हैं, अभी तुम बैठने को मत कहना, मेरा तो एक ही हाथ में टूट गया, जरा तुम्हारा बेलन देना।
पड़ोसन बोली, बहन बेलन तो तू ले जा, क्योंकि तूने रिश्ते ही ऐसे पाले हैं, लेकिन जल्दी वापस करना, मेरे भी आने वाले हैं। तीसरी पड़ोसन बोली, बहन क्या कर रही हो, ऐसा मत करो, भगवान के लिए कुछ तो डरो। वो बोली, बहन तू क्यों हो रही है दुखी? बोली, क्या बताऊं सखी, एक दिन मेरे घर भी देर से आए थे पिया, जो आप कर रही हैं वो मैंने भी किया, लेकिन मेरे पति ने ऐसा उत्तर दिया कि छक्के छूट गए और ऐसा पंजा छापा कि बत्ती सोई टूट गए। तो ये आपने सुना हास्य कवि देवी जैन ने जो अपने शायराना अंदाज में शादी के बारे में जो बताया। और वहीं हमारे साथ कवि विकास बैरागी भी जुड़ चुके हैं। विकास जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। बैरागी गुरु, आप सभी को होली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। सुनिए कि होली की चढ़ी उमंग, कान्हा राधा जी के संग मचे रहा सारे नंद, गाँव में धमाल है, झूमे उठा सारा ही गगन आसमान, प्यारा चेहरे पे सबके प्रसन्नता का हाल है। गोपियां कान्हा के पीछे, कान्हा राधा जी के पीछे, खेले रहे होली खूब उड़ता गुलाल है। रंग कोई दूसरा नहीं चढ़ा है राधा जी पे, श्याम रंगों में ही रंगा राधा जी का गाल है, श्याम रंगों में ही रंगा राधा जी का गाल है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी होली। कवि विकास बैरागी जी ने अपने होली के शायराना अंदाज में राधा कृष्ण का जिक्र किया है और होली की शुभकामनाएं दी है। वही बात करते हैं अगले कवि से, और हमारे अगले कवि है लोक गायक संजय तिवारी जी। संजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, होली के इस पावन अवसर पर मैं संजय तिवारी, एक सिंगर, आपको सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं भेजता हूँ। वीआईपी चैनल के माध्यम से आप हम सबको सुनते हैं, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। एक छोटा सा 2 लाइन का मुखड़ा मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। अभी मेरे पास साउंड व्यवस्था तो है नहीं, फिर भी 2 लाइन का मुखड़ा आपके सामने पेश कर रहा हूँ। रंग मत डाले रे सांवरिया मारी, गुजर मारे रे, रंग मत डाले रे, अरे रंग मत डाले रे सांवरिया मारी, गुजर मारे रे, रंग मत डाले रे। नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः वीआईपी चैनल के माध्यम से आप सभी को होली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद। तो आज के इस कवि सम्मेलन में कवियों ने हमारे साथ जुड़कर अपने विचार साझा किए, अपनी कविता के माध्यम से पूरा माहौल कविमय बना दिया। सभी ने होली की शुभकामनाओं के साथ ही अपने अपने संदेशों को भी साझा किया। और आप सभी कवियों का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। आपकी होली रंगों भरी उमंगों भरी रहे। धन्यवाद।